हेलो दोस्तों। अरे वाह। अरे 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 ये देखो। अरे यहाँ पे तो क्या है। अरे यहाँ पे तो बहुत सारे टॉय हैं। चलो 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 इनको बाहर निकालते हैं। अरे ये देखो। ओहो वाह वेरी नाइस। ये देखो ये तो डंपर गाड़ी है। चलो चलो इसको हम यहाँ पे रख देते हैं। चलो चलो देखो और क्या है। ओ वाह वेरी नाइस। ये देखो हमारे पास तो एक और नया डंपर गाड़ी है। चलो इसको भी हम यहाँ पे रख देते हैं। चलो आज तो हमें मज़ा आ गया। वाओ ये देखो। ओहो ट्रैक्टर। वाओ वेरी नाइस सुपर। ये वाओ ये देखो हमें ट्रैक्टर भी मिल गया। चलो आज तो हमें बहुत सारे टॉय मिल गए हैं। चलो वाओ ये क्या है। अरे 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 वाओ ये तो जैसे भी गाड़ी है। चलो चलो इसको भी हम यहाँ पे रख देते हैं। चलो आज तो हमें बहुत सारे टॉय मिल गए। चलो इन सब को हम बाहर निकाल देते हैं और फिर हम इससे खेलेंगे। अरे भाई साहब ये क्या हो गया। देखो इसका तो व्हील निकल चुका है। इसका तो टायर बाहर निकल चुका है। चलो इसके टायर हम वापस लगा देते हैं। ये देखो हम इस टायर को वापस जोड़ देते हैं। ये देखो अब हम इस टायर को स्क्रू की मदद से टाइट कर लेंगे। ये वाओ वेरी नाइस। देखो हमने इस टायर को वापस कैसे लगा रहे हैं। चलो अभी हम इस स्क्रू ड्राइवर की मदद से इसको भी हम टाइट कर लेते हैं। चलो ये देखो हमारा टायर लग के तैयार हो चुका है और हमारा ये जेसीबी मशीन ये भी तैयार हो चुका है। वाह ये देखो ये तो काम भी अच्छे तरीके से कर रहा है। चलो चलो अभी हम और ढूंढ के निकालते हैं कि हमें और क्या मिल रहा है। चलो ये देखो। वाह ये देखो ये तो ट्रैक्टर है। चलो इसको भी हम बाहर निकाल के रख देते हैं। चलो अभी और देखते हैं कि और हमारे पास क्या है। वाह ये देखो ये बुलडोज़र है। चलो इसको हम इस डंपर के अंदर रख देते हैं। चलो चलो जल्दी जल्दी हम बाहर निकाल देते हैं सबको। अरे अरे ये देखो। अरे ये तो फंस गया है। अरे भाई बाहर निकल जाओ। चलो ये देखो ये भी हमें मिल गया। चलो इसको भी हम यहाँ पे रख देते हैं। चलो अभी देखते हैं कि यहाँ पे हमें क्या मिलता है। अरे ये देखो ये तो रोड रोलर है। अरे ये तो ऊपर से टूट चुका है। चलो इसका ऊपर वाला पार्ट्स ढूंढ के लाते हैं। ये देखो ये पार्ट्स मिल गया। चलो ये देखो इसका व्हील भी यहाँ पे है। चलो चलो इन दोनों को हम यहाँ पे रख देते हैं। चलो अभी और ढूंढ के लेके आते हैं कि हमें क्या मिलता है। ये देखो वाह ये तो बहुत ही अच्छा वाला जैसे भी गाड़ी है। चलो इसको भी हम यहाँ पे रख देते हैं। अभी चलो अभी हम इस रोड रोलर को हम वापस जोड़ना होगा सही करना होगा। चलो इस रोड रोलर को हम ऊपर वाला बॉडी लगा देते हैं। चलो चलो इसका बॉडी कहाँ रख दिया था हमने कहाँ कहाँ है। चलो चलो ये देखो इसका भी टायर निकला हुआ है। इसको भी हम जोड़ देते हैं। चलो पहले हम इसका बॉडी ढूंढ लेते हैं। ये देखो ये बॉडी हमें मिल चुका है। चलो इसका हम ये ऊपर वाला हेड लगा देते हैं। चलो ये देखो हमारा रोड रोलर बन के तैयार हो चुका है। चलो अभी हम इस बुलडोज़र का टायर लगा देते हैं। ये देखो ये टायर इस डंपर के अंदर पड़ा है। चलो इसको लेके हम इस टायर को लगा देते हैं। चलो ये देखो वाह वेरी नाइस सुपर। चलो दोस्तों वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। चलो अभी हम इसको स्क्रू ड्राइवर की मदद से इसको टाइट कर लेंगे। ये देखो हमने इसको टाइट कर लिया है। चलो वेरी नाइस सुपर दोस्तों। चलो दोस्तों वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। ये देखो हमारे सारे टॉय रेडी हो चुके हैं। चलो वाओ।